हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज इस वीडियो में मैं बात कर रही हूँ समान ज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट 5000 सवालों की सेट की। और यह जो है आपका 8वां पार्ट होगा। इसके पहले हमने इसके 7 पार्ट अपलोड करके रखा है, तो जिन लोगों ने भी वो सारे पार्ट्स नहीं देखा है वो हमारे चैनल के लिस्ट में जाकर जरूर देख लो, बिकॉज ये सारे पार्ट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे। सिर्फ रेलवे ही नहीं बल्कि SSC हो गए, आपके पुलिस हो गए या PCS, सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। और इसके आगे के पार्ट्स भी आपको इसी तरीके के अपलोड कर दिए जाएंगे। लेकिन उसके लिए आपको करना क्या होगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बगल के बेल आइकन पे प्रेस कीजिए ताकि आपको इसी तरीके के क्वेश्चंस और भी मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। अग्नाशय द्वारा सामान्य कार्य नहीं किए जाने के कारण कौन सा रोग होता है? तो मधुमेह रोग। इस्लाम धर्म के प्रवर्तक पैगंबर मोहम्मद साहब कब पैदा हुए थे? तो 570 ईस्वी में। प्रसिद्ध संत शेख सलीम चिश्ती का कब्र कहाँ स्थित है? तो फतेहपुर सिकरी, उत्तर प्रदेश में। कौन जो है भारत का प्राचीनतम राजवंश है? तो मौर्य। तुलसीदास किसके समकालीन थे? तो अकबर के। ब्रिटिश प्रधानमंत्री के समय में भारत ने स्वतंत्रता प्राप्त की थी, तो ब्रिटिश के उस टाइम प्रधानमंत्री थे क्लीमेंट एटली। भारत में बॉम्बे हाई किसके लिए जाना जाता है? तो तेल अनुसंधान के लिए। गोल्जी पिंडों का मुख्य कार्य श्रावण क्या है? तो गोल्जी पिंडों का मुख्य कार्य होता है श्रावण। द्वितीय विश्व युद्ध जो कि 1939 से 45 के समय चला, उसमें ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो विंस्टन चर्चिल। अंतरिक्ष में किसी यान का भेजने वाला प्रथम देश कौन सा है? तो सोवियत संघ, USSR। ग्लोब पर भारत की स्थिति किसके उत्तरी अक्षांश के बीच है? तो 8 डिग्री 4 मिनट और 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी दक्षांश के बीच में है। भारत में स्वर्ण उत्पादन में किसका एकाधिकार है? तो कोलार, कर्नाटक का। चौरी चौरा कांड जो कि 5 फरवरी 1922 को हुआ, यह किससे संबंधित है? तो असहयोग आंदोलन 1920 से। कब जो है लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के काल में बंगाल का विभाजन निष्प्रभावी हुआ था? तो 1911 में। गोबर गैस प्लांट किससे उत्पन्न होता है? तो मीथेन गैस से। भारतीय संविधान के कौन सा अनुच्छेद जो है जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा देता था? तो अनुच्छेद 370 देता था। अब जो है जम्मू कश्मीर के पास कोई भी विशेष दर्जे नहीं है। निदेशक सिद्धांतों का प्रमुख उद्देश्य देश में क्या स्थापित करना है? तो सामाजिक तथा आर्थिक प्रजातंत्र। एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में आनुवांशिक सूचना का स्थानांतरण किसके द्वारा किया जाता है? तो DNA के द्वारा। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो निर्यात का प्रोत्साहन। गल्फ स्ट्रीम किससे उत्पन्न होती है? तो महासागरीय दबाव से। मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ क्या होता है? तो सार्वजनिक तथा निजी क्षेत्रों का सह अस्तित्व। अश्रु गैस का रासायनिक नाम क्या है? तो क्लोरोएसिटोफेनोन। ईस्वी सन 1192 में पृथ्वीराज चौहान की पराजय हुई थी। कब हुई थी? तो 1192 में। सत्यमेव जयते अथर्ववेद के किस से उद्धृत है? तो मुंडकोपनिषद से। सबसे पहले बिक्री करने लगाने वाले शासक कौन थे? तो चंद्रगुप्त मौर्य। विश्व का सबसे बड़ा हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? तो जेद्दा में। रविंद्रनाथ टैगोर जिन्हें कि प्रथम भारतीय ऐसे थे जिन्हें साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया, तो उन्हें कब दिया गया? तो 1913 में गीतांजलि के लिए। मॉस्की शिलालेख जो है कहाँ स्थित है? तो आंध्र प्रदेश में है। हेली धूमकेतु पुनः कब दिखाई पड़ेगा? तो 2062 में। इंसुलिन शर्कराओं के किसे नियंत्रित करता है? तो उपापचय को। सूर्य के प्रकाश से क्या प्राप्त होता है? तो विटामिन D। गांधी जी ने CF एंड्रूज को किसकी उपाधि दी थी? तो दीनबंधु की। IST एवं GMT के बीच समयों का अंतर कितना होता है? तो 5.5 घंटा। विषुवत रेखा पर एक दिन की अवधि कितनी होती है? तो 12 घंटे की। संविधान के कौन सा अनुच्छेद जो है प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? तो अनुच्छेद 19। इंडिया गेट का निर्माण कब हुआ? तो 1921 में। विजयनगर साम्राज्य का निर्माण 1336 में किसने किया? तो हरिहर एवं बुक्का ने। हाई एल्टीट्यूड रिसर्च लेबोरेटरी कहाँ है? तो गुलमर्ग में। भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश पाली भाषा में कहाँ दिया? तो सारनाथ में। शताब्दी एक्सप्रेस का संबंध किससे है? तो जवाहरलाल नेहरू जयंती से। किसने मोती मस्जिद आगरा में बनवाया था? तो शाहजहां ने। रक्त की अधिकतम मात्रा कहाँ होती है? तो हृदय में। लोहा का सांकेतिक रूप क्या होता है? तो Fe। सोना की बात करें तो Au, जबकि चांदी का Ag होता है। चूना पत्थर का रूपांतरित चट्टान क्या है? तो संगमरमर। अरब प्रायद्वीप भारत के कहाँ स्थित है? तो पश्चिम में।
द ब्लाइंड असैसिन के लेखक कौन है? तो मार्गरेट एटवुड। सिंधु घाटी के लोग किसकी पूजा करते थे? तो पीपल के वृक्ष की। चाय किस क्षेत्र में उगाई जाती है? तो अत्यधिक ठंडे क्षेत्रों में। भारत में सर्वाधिक लंबा राजमार्ग कौन सा है? तो NH7 जो कि वाराणसी से कन्याकुमारी तक है। भारत का प्राचीनतम तेल शोधक कारखाना कहाँ स्थित है? तो डिगबोई असम में। रैम का पूरा नाम क्या है? तो रैंडम एक्सेस मेमोरी। गोपाल कृष्ण गोखले के गुरु कौन थे? तो MG रनाडे। किसका प्रयोग गुर्दा रोग के रोगी के लिए होता है? तो डायलिसिस का। विश्व में सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? तो चीनी मंदारिन। ऑस्टियोलॉजी का किसका अध्ययन है? तो अस्थियों का। चतुर्थ बौद्ध संगति की प्रथम शताब्दी में कनिष्क के काल में कहाँ हुआ था? तो कुंडलवन में। चांद बीबी की कहाँ की शासिका थी? तो अहमदनगर की। कौन सा जो है कार्बन का शुद्धतम रूप है? तो हीरा। भारत में डाक टिकट किसके समय शुरू किए गए थे? तो लॉर्ड डलहौजी के समय। क्वार्ट्ज किससे बनता है? तो सिलिकॉन ऑक्साइड से। वर्ल्ड हेरिटेज डे कब मनाते हैं? तो 18 अप्रैल को। कलकत्ता में उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई? तो 1862 में। तो आज के लिए बस इतना ही। कैसा लगा आपको हमारा ये वीडियो? ये आप हमें लाइक कमेंट एंड शेयर करके ज़रूर बताइएगा। देन बाय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।